तो आज बहुत दिनों के बाद हम करने वाला है अनबॉक्स। ये रहा। तो इसमें क्या है हम अभी देखेंगे। तो लेट्स, दिस इज द बेस्ट वन ऑफ माइक्रोफोन फॉर एवरी यूट्यूबर। सुनाता ऐसे हम करेंगे इसका टेस्ट बेस्ट है या नहीं। तो अब मैं यूज कर रहा हूँ ये रहा जो बोया कॉलर माइक। तो लेट्स इसको खोलते हैं, पहले खोल के देखते हैं इसमें क्या है। तो चलिए खोलते हैं। ये रहा, ये हो गया काली, कुछ नहीं। ये रहा इसका बिल, कितना है 1764। तो ये रहा इसका प्राइस जो मैंने अमेज़न से खरीदा। और इसको भी खोलते हैं। ये भी हो गया काली, तो इसको भी फेंकते हैं। और ये रहा जो हमारा प्रोडक्ट बोया MM1। तो सबसे पहले इसको भी अनबॉक्स करते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे और टेस्ट करेंगे। इसमें क्या क्या साथ में देते हैं देखते हैं। ये रहा, ये भी हो गया काली। ये रहा उच्च, क्या है देखो तो। और क्या क्या साथ में देते हैं। हाँ, केवल इतना नाटा, केवल तो इतना ही है। और ये एक पहुंच जिसमें कैरी करने के लिए। और ये भी केबल है। ये केबल को क्या करने के लिए, डोडो केबल। अच्छा, और ये अच्छा, इसको यहाँ में ऐसा। हाँ, तो अब हम इसको टेस्ट करेंगे। तो अभी हम कंपेयर करेंगे। ये अभी हम यूज़ कर रहे हैं बोया कॉलर माइक। तो आप इसको कंपेयर करेंगे बोया शॉटगन माइक इससे। तो अभी हम चेंज करके देखते हैं ये अच्छा है ना ये अच्छा है। बोया कॉलर माइक अच्छा है ना बोया शॉटगन माइक। नॉइस कैंसिलेशन होगा या नहीं, ये जो अभी रिकॉर्ड हो रहा है बोया कॉलर माइक से, अभी हम चेंज करेंगे बोया शॉटगन माइक। तो हमने चेंज कर दिया। जो बोया अभी ये नहीं है, जो अभी बोया शॉटगन माइक से। ये केबल जो नाटा है यहाँ सामने तक नहीं पहुँच रहा। आवाज़ क्लियर है या नहीं मुझे पता नहीं, जब एडिट करते वक्त हमें पता चलेगा। आप कमेंट करके ज़रूर बताना कौन सा बेहतर है, बोया कॉलर माइक या बोया शॉटगन माइक। बोया कॉलर माइक है या बोया शॉटगन माइक, कौन सा बेहतर है कमेंट करके ज़रूर बताना। जो आज के वीडियो यहीं तक। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना।